लगानी लगा लो। हेलो नारियल जो लगा अंदर पानी पीते पानी पी तो खड़ा कर दिया। अरे खड़ा कर दिया। आप अकेले के नहीं लेना आपको ले राजस्थान में जो सिले रेत का रखा नहीं देखो रेत उड़ाना तो कलर वाला कंकड़ अब रेत बाबू तुम चलो हर्षित बाबू का पूरे राष्ट्रपति भवन के साथ अगले 30 साल के बाद चलो दीदी अपने खींचते हो तो खड़े जाओ खड़े मैं खड़ी करवा रही हूँ चलो ठीक है चलो लग रहा है